तो हेलो गाइस, सभी लोग को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। हम फिर से लाकर चुके हैं न्यू वीडियो, वो भी नए ट्रिक के साथ। रिंकूस करने की जगह है एकदम से ओपी वाले। चलते हैं ट्रिक की ओर। पहला जगह मिल के पूल में, यहाँ पर देख सकते हो आप। थोड़ा आगे जाना पड़ेगा, यहाँ पर नहीं है, सामने जो है यहाँ पर। ये देखिए, यहाँ पर अच्छे से रिंकूस हो सकता है, लास्ट जोन बन सकता है। तो यहाँ पर कोई बंदा नहीं आता है, यहाँ पर लास्ट जोन में ले। ठीक है, ये अच्छा है, ठीक है। दूसरा ट्रिक यहाँ पर उसी के नीचे में मिल के देख सकते हो। इसको ऊपर में तार बने तो भी ठीक है, ना बने तो भी ठीक है। जोन बच सकते हो, बंदा आपको दौड़ा रहा है, वो तो पीछे में रहेगा, तो पर आके छुप सकते हो। ये देखे, अच्छा है। तो अब तीसरा देखते हैं। तीसरा यहाँ पर है, पर यहाँ पर तो उतना खास नहीं है, तब भी से बनेगा तो ठीक है। अंदर से बचने के लिए रैंक पुश यहाँ पर नहीं, उस पार उस पार। यहाँ पर तो देख लेगा, यहाँ पर नहीं देखेगा, अच्छे से बन जाएगा। यहाँ पर भी ठीक है। अब दूसरा देखेंगे। यहाँ पर दूसरा ट्रिक, चौथा ट्रिक है, मतलब जो भी है। यहाँ पर जो सामने वाला पीले वाला में, उसमें भी जाना, कोई समझा सकते हो। थोड़ा ऊपर करना, थोड़ा और थोड़ा, बस इतना में छोड़ देना। बंदों को मार सकते हो यहाँ पर से, रैंक पुश भी हो जाएगा। यहाँ पर सीधे उतर सकते हो, ग्लाइड मतलब वो पैरासूट से इधर ही, दूसरा इधर। पांचवा वाला ट्रिक, यहाँ पर गाड़ी लेके आना है, टेढ़ा करके उसको घुसाना है, टेढ़ा। फिर इसके अंदर चले जाओगे, इस डब्बों के अंदर। देखते हैं, अब उतरते हैं। चलो, ये देखिए आ चुके हैं यहाँ पर। अच्छे बंदों को मार सकते हो यहाँ पर, कोई बात नहीं। अच्छे बंदे को मार सकते हो, पूरा ख़त्म कर दोगे, फिनिश। यहाँ पर से निकल भी सकते हैं आराम से, कोई नहीं लगे। देखते हैं, निकलते बताते हैं। ये देखिए, अब एक और ट्रिक। यहाँ पर से इसके परफेक्ट लगाना है, थोड़ा ऊपर, बस यहाँ पर से छोड़ देना। अब आ जाओगे, जोन बने तो मेरा HP तो पूरा खा गया। यहाँ पर ठीक है, जोन बने तो नहीं बने भी तब भी ठीक है। यहाँ पर इधर उधर के बंदे को, लोगों को मार सकते हो यहाँ पर आकर। अच्छा है ट्रिक, करके देखना आप लोग भी। एक और ट्रिक चलते हैं, पर हैं जो भी है। यहाँ पर का वो सामने तरफ है, सामने में चलते हैं, चलते हैं, जल्दी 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 भाई। यहाँ पर देख के उतरना, वरना गिर जाओगे तो HP खा गया। थोड़ा और, बस इतना में सो जाना, बंदा नहीं देख पाएगा। और बंदा आए तो यहाँ पर से मार भी सकते हो अच्छे तरह। वहाँ पर जीप लाइन से यहीं पर है। अब एक टी शर्ट, लास्ट ट्रिक, लास्ट एकदम लास्ट नहीं है, और है ट्रिक नहीं, लास्ट है। और से जाते जाना, जाते जाना, जाते जाना, जाते जाना भाई। चल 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 चल। यहाँ पर छुप सकते हो, यहाँ पर भी ये देखिए,